morning everyone. Children, today we shall start some activity index questions from NCERT that we will go through. I hope you are clear with credit sources, what are the formal sector of credit and informal sector of credit. Is it clear to you everyone? Yes. So let's start here. That day we were doing formal sector of sources required certain kind of documentation for collateral, and it is called basic, you know, needs or requirements to take loan from the formal sources. When you are obtaining sources from formal sector, you have to fulfill this criteria. Okay, where everything is fixed, there will be less chances of exploitation or any kind of fraud or cheating when you will opt for formal sector of credit. Okay, so these are called the terms of credit. What are the things included? That is loan amount, that is the principal amount, it is mentioned. Then duration of loan, that is term, term is fixed, okay? And documents required, whatever you have, jo bhi aap de rahe ho documents, your IDs and all, and your documents of your collateral, papers, interest rate is fixed, and mode of repayment, okay? Aap kis method se pay kar rahe ho, and collateral. If you are taking loan while giving any kind of guarantee, जब आप कोई प्रॉपर्टी या फिर कुछ भी आप दे रहे हो तो वो आपको सबमिट करना होगा, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल, मेगा इज ऑब्टेनिंग होम लोन सो ऑफ रुपीज 5 lakhs फ्रॉम द बैंक टू परचेज अ हाउस. द एनुअल इंटरेस्ट रेट ऑन द लोन इज 12%, विच इज टू हाई, ठीक है, क्योंकि बहुत हाई है. तो आप 5 lakhs में 12% आप देख सकते हो. एंड दैट अमाउंट शी हैज टू रीपे 10 years. So according to the tenure, you can just multiply the rate of interest. ठीक है, 12% into 12 into 10 into 12 months. ठीक है, so you can just check out कि what will be the rate of interest. मेरे ख्याल से double हो जाएगा 5 lakh से. ठीक है, तो in this way जो भी हम loan लेंगे, it will be totally depend on the method of repayment, term, then what is the अमाउंट, उसके अकॉर्डिंग हमारा जो क्राइटेरिया होगा वो चलेगा, ठीक है. और हम ऑलमोस्ट जो है वो इंटरेस्ट रेट से ज़्यादा, जितना हमारा प्रिंसिपल अमाउंट होता है उससे ज़्यादा हम इंटरेस्ट पे कर चुके होते हैं, है ना, जितने साल के लिए हम लेते हैं. नाउ के द नेक्स्ट कोलैटरल टर्म्स ऑफ क्रेडिट क्लियर है सभी को. नाउ लेट्स वर्क आउट दीज. व्हाई डू लेंडर्स आस्क फॉर कोलैटरल व्हाइल लेंडिंग. सो दिस क्वेश्चन इज हियर, व्हाट डू यू थिंक, व्हाई कोलैटरल इज आस्क्ड. Yes. Now we use collateral as just like a guarantee to the lender that yes. If in case the amount is not paid, then the lender has the full right to seize the collateral of the borrower. Yes, very good. Ma'am, like it also acts as a security purpose also, because if the lender has done something, like he has borrowed some amount of money and the money lender capturing, ठीक है, that property और उसको seize कर ले, ठीक है, just to
speak about the loan amount. Understood? And it's a common question, and you can just transform answer in your words. Now, second question: given that a large number of people in our country are poor, does it in any way affect the capacity to borrow? क्या हमारी कंट्री की पॉपुलेशन बहुत हाई है तो क्या ये जो मनी बोरो कर रहे हैं बैंक से लोन ले रहे हैं तो क्या ये हमारी कंट्री को किसी तरीके से एनी वेज मीन्स इट इज अफेक्टिंग यस कशिश फॉर्मल सेक्टर के लिए बात कर रहे हैं ठीक है सो व्हाइल टेकिंग अ लोन
और अगर लुक फॉर इजी टर्म्स ऑफ डेट, कोई आसान हो जिसपे कि हम एग्री हो जाए, ठीक है, टर्म्स एंड कंडीशन ज़्यादा हार्श नहीं होनी चाहिए. दिस मीन्स लो रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है, लो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा अगर टर्म्स ऑफ है, ठीक है, टेन्योर कुछ भी हो सकता है, लेकिन जो हम इजीली दे सके, जैसे कि मैंने बताया 1 लाख इनकम है तो 40% ऑफ 1 लाख जो है वो उसका ले, ताकि उसकी सर्वाइवल, उसकी उसकी बेसिक जो चीज़ें हैं वो डिस्टर्ब ना हो और वो इजीली लोन पे करें, ठीक है. तो ईजी यहाँ पे आएगा लो रेट ऑफ इंटरेस्ट एंड ईजी कंडीशंस फॉर रीपेमेंट, ठीक है, एंड डैश कोलैटरल एंड डॉक्यूमेंट. लेस कोलैटरल होगा कि मोर कोलैटरल? पक्का? यस मैम. ओके, लेस कोलैटरल एंड डॉक्यूमेंटेशन रिक्वायर्ड. ओके, सो इन दिस वे यू विल फिल. ओके, नाउ लुक एट द नेक्स्ट वन, पेज नंबर 46. वैरायटी ऑफ क्रेडिट अरेंजमेंट्स. हियर मींस सम केस स्टडीज आर गिवन, यू जस्ट नीड टू गो थ्रू व्हाट इज गिवन दिस केस बेस्ड. जैसे कि हमारा क्वेश्चन पेपर जो है वो हाइपोथेटिकल केसेस में डिपेंड करेगा, ठीक है. तो हियर यू विल जस्ट गो थ्रू दी केसेस गिवन इन एनसीईआरटी. लाइक हियर रोहित एंड रंजन हैड फिनिश्ड रीडिंग अबाउट द टर्म्स ऑफ क्रेडिट इन क्लास. दे वर ईगर टू नो द वेरियस क्रेडिट अरेंजमेंट्स दैट एग्जिस्टेड इन देयर एरिया. ओके, व्हाट दे आर डूइंग, दे आर मेकिंग सर्वे, ठीक है, एंड देन अपने एरिया में वो खुद के सर्वे कर रहे हैं, ठीक है. अर्पित ने और हर्ष ने एक अपने एरिया में जाके सर्वे किया कि कितने लोग जो है किस किस टाइप के लोन्स अवेल करते हैं, किसी की नीड क्या है, लोग कैसे कैसे टाइप के लोन सोर्सेज पे डिपेंड करते हैं, उनके ओपिनियंस को आप फाइंड आउट करें, ठीक है. व्हाट वर द टर्म्स ऑफ क्रेडिट, दे डिसाइडेड टू टॉक टू सम पीपल इन देयर विलेज एंड रीड अबाउट व्हाट दे रिकॉर्डेड. 15 नवंबर 2016 को वी हैड डायरेक्टली फॉर द फील्ड्स वेयर मोस्ट फार्मर्स एंड लेबरर्स वुड बी वर्किंग एट दिस टाइम ऑफ द डे. द फील्ड्स आर प्लांटेड विद पोटैटोस क्रॉप्स. द फर्स्ट वी फर्स्ट मेट श्यामलाल अ स्मॉल फार्मर इन सोनपुर अ स्मॉल इरिगेटेड विलेज, ठीक है. तो लोगों के बेसिक जो नीड्स है उसके लिए भी लोग लोन लेते हैं हमें अपनी छोटी छोटी जरूरतों के लिए. फार्मर की बात हो रही है यहाँ पे, सबसे पहले वो श्यामलाल के पास पहुंचे जो कि फार्मर है, ठीक है, इरिगेशन के लिए, सीड्स के लिए, टूल्स के लिए, हमें पेस्टिसाइड्स चाहिए, इन सबके लिए फार्मर्स को लोन मिलता है, ठीक है, और बहुत ही सब्सिडाइज रेट पर मिलता है. सब्सिडाइज मीन्स बहुत ही कम, जो यहाँ पे हमारे इंडिया में सबसे जो चीप लोन मिलता है वो फार्मर्स को मिलता है, ठीक है, और उसको भी गवर्नमेंट जो है वो एट टाइम्स जो है वो वेव ऑफ कर देती बिकॉज ऑफ